पैरट्स का ना कभी भी केज नहीं करना चाहिए। उसका एक रीज़न क्या होता है कि ये स्मार्ट इंटेलिजेंट बीइंग होते हैं और नॉर्मली ये नहीं भागते। ठीक है, भाग भी जाएँ तो देखो जिससे प्यार करते हैं उसे आज़ाद कर देना चाहिए, और अगर वो भी आपसे प्यार करता है तो वापस आ जाएंगे। इसीलिए मैं बहुत बेहद खिलाफ़ हूँ उन लोगों के जो इन्हें केज रखते हैं, या उन लोगों के जो इनके पंख या नाखून काटते हैं। देखिए, इसके नाखून काटने से इसकी लाइफ पर बन सकती है, ब्लीडिंग हो सकती है, तोते मर भी सकते हैं। सो इनके नाखून नहीं काटने चाहिए क्योंकि वो ग्रैब करने के लिए होते हैं। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, एक पैड खरीद सकते हैं जैसे कि आप अपने हाथ पे या शोल्डर पर रख सकें। लिटरली इनके पंजे इतने नहीं लगते हैं। दूसरी चीज़ जो मैं आपको कहना चाहता हूँ ये है कि इनके पंख मत काटना कभी भी। देखो, तोता है, पंख है, उड़ने के लिए बने हैं, तो पंख कभी भी काटने नहीं चाहिए। उड़ जाएं, चले जाएं, आज़ाद हो जाएं, वो ज़्यादा बेहतर है। ठीक है, रेदर देन कि कैद के अंदर सड़ते रहें। समझे? मैं इस चीज़ के ख़िलाफ़ हूँ, पंख काटने के और केज करने के। तो तुम देख सकते हो, ना तो पंख काटे हैं, ना केज है, ना नाखून काटे हैं। नाउ ही इज़ लिविंग हिज बेस्ट लाइफ।